Assalamu alaikum. I am Walid Khalid and I'm a BBA student from IBA majoring in marketing. So I'm launching this course about hand tools and power tools. Basically, this is our assignment that we needed to launch a course about something we know very well. So it said that if we know something well, we should teach others as well. So that is why I wanted to tell you guys that I'm from the last 4 to 5 years in this field, and I started off with very enthusiasm. और फिर उसके बाद जो मेरा शौक था अबाउट टूल्स वगैरह वो डेवलप होता गया, एंड आई स्टार्टेड टू लर्न अबाउट दीज थिंग्स, एंड अल्हम्दुलिल्लाह नाउ आई नो वेरी वेल अबाउट एवरी पावर टूल, हैंड टूल, एंड आई नो द यूजेज वगैरह एटसेट्रा. सो स्टार्टिंग ऑफ दैट मैंने स्टार्ट इसलिए किया था बिकॉज ड्यू टू सम यानी दिस इज माई फैमिली बिजनेस एज वेल. सो वो एक माइंडसेट डेवलप हो गया मेरा, एंड जाहिर ही बात है तो साथ साथ मेरा इंटरेस्ट भी डेवलप हो गया कि हाँ दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग. और जाहिर है आप जब इस तरह के टूल्स वगैरह कुछ भी देखते हैं तो बंदे को बहुत एक इंथुजियाज्म फील होता है कि दैट वी शुड आल्सो परस्यू एंड डू समथिंग. सो दैट इज व्हाई आई स्टार्टेड ऑफ ड्यू टू दिस. और अब मैं जो एक सिखाने का मेरा रीजन वो ये है कि ताकि अगले बंदे भी सीख सकें. हमारी जो भी ऑडियंस है, मेरा जो टारगेट है वो तो यंग पीपल, हाउस होल्ड लेडीज वगैरह, बिकॉज मोस्टली जो हमारे एक मेल जेंट्री जितनी भी होती है वो तो थोड़ा बहुत फेमिलियर ही होते हैं इस वाली प्रोडक्ट से. बट हमारी जो एक दूसरी कंज्यूमर लाइन है वो इतनी नहीं होती और वो डिपेंडेंट होती है दूसरे लोगों के ऊपर, लाइक कारपेंटर्स, इलेक्ट्रिशियंस, और वो सब उनके टूल्स वूल्स का काम करते हैं, कारपेंटिंग वगैरह, प्लम्बर्स. बट अभी हमारा इतनी फास्ट पेस्ड और इतनी ग्रोइंग वर्ल्ड है, उसके अंदर हमारी डिपेंडेंसी वगैरह ये आई थिंक इट शुड बी वेरी लो, एंड एवरी वन शुड बी सेल्फ सफिशिएंट, एंड दे शुड नो कि क्या करना है क्या नहीं, हाउ टू यूज थिंग्स. एंड फॉर एग्जाम्पल एक घर में छोटी से छोटी चीज खराब हो गई, बल्ब वगैरह है, तो अब आप इलेक्ट्रिशियन को तो नहीं बुलाएंगे. यू शुड नो कि कैसे चेंज होगा, क्या होगा. और भी छोटे मोटे काम लाइक हैंगिंग वॉल क्लॉक्स, देन हैंगिंग फ्रेम्स, पिक्चर्स एटसेट्रा, इन सब चीजों के लिए भी आपको जो छोटी मोटी ड्रिल, स्क्रू ड्राइवर वगैरह ये सब चीजें यूज होती हैं. तो ये भी आप किसी और बंदे पर नहीं डिपेंड होना चाहिए, आपको खुद आना चाहिए. सो दैट इज व्हाई आई वांट टू टेल यू अबाउट ऑल दीज पावर टूल्स. आप यहाँ से ये देख सकते हैं, ये भी पड़े हुए हैं, और भी प्रोडक्ट्स हैं जो आई शो फर्दर इन द वीडियो. तो इसके अंदर आई हैव डिवाइडेड इनटू 3 सेगमेंट्स. एक मैंने कार डिटेलिंग का रखा है कि जिसके अंदर कार डिटेलिंग प्रोडक्ट्स मैं दिखाऊं कि कौन सी चीजें कार डिटेलिंग में यूज होंगी, लाइक प्रेशर वॉशर, ब्लोअर, वैक्यूम पॉलिशर. देन उसके बाद एक होम बेस्ड टूलिंग का सेगमेंट बनाया है जिसके अंदर जो भी हमारे घर के अंदर पावर टूल्स, हैंड टूल्स यूज हो सकते हैं, उनकी यूजेज और उनको क्यों हमें रखना चाहिए, कहाँ कहाँ वो यूज होते हैं, उन सब के बारे में आई टेल इट. और लास्टली एक गार्डनिंग का सेगमेंट, बिकॉज हमारे यहाँ एक जो अब एक एनवायरनमेंट हो गया वो इको फ्रेंडली एनवायरनमेंट और कार्बन डाइऑक्साइड की इमिशंस को कम करने का, ऑक्सीजन को इंक्रीज करने का. तो इसके अंदर एक गार्डनिंग का ट्रेंड जो है वो बहुत ग्रो हो गया है. तो दैट इज व्हाई हमारे गार्डन की केयर, उसके लिए गार्डनिंग की प्रोडक्ट्स होती हैं. अब लोगों को ये करने का शौक होता है बट दे डोंट नो व्हाट टू यूज. सो दैट इज वाई आई टेल के क्या क्या आप यूज कर सकते हैं अपने गार्डनिंग की केयर के लिए, क्या क्या अपने घर पे रख सकते हैं. सो यस, फर्दर जब हम वीडियो में प्रोसेस करेंगे तो आई टीच यू गाइस ऑल अबाउट दिस. थैंक यू सो मच.